शीला जल्दी से तुम यहाँ लेट जाओ। ठीक है बॉस, ये लेट गई मैं। ठीक है, तो ये पैसे जल्दी से यहाँ डाल देना। लेकिन बॉस आप यहाँ ये पैसे क्यों डाल रहे हो? अभी चुप रहो, बस तुम इतना सुन लो कि मेरे ऑफिस में कुछ स्टूडेंट इंटरव्यू देने के लिए आ रहे हैं, तो मैं देखना चाहता हूँ कि कौन ईमानदार है और कौन बेईमान, और वो आए उससे पहले तुम सो जाना। लेकिन बॉस अगर वो हमारे पैसे लेकर चले गए तो फिर हमारा क्या होगा? अरे तुम उनकी चिंता मत करो, उनका तो मैं वीडियो बना लूंगा। चलो जल्दी सो जाओ, वह आते ही होंगे। आज तो मेरा पेट भी गड़बड़ है और ऊपर से आधार कार्ड लाना भूल गया। अरे बाप रे, इतनी खूबसूरत लड़की यहाँ कैसे सोई है? अबे यार, यहाँ तो बहुत सारे पैसे पड़े हुए हैं। एक काम करता हूँ, पैसे लेकर निकल जाता हूँ। अरे यार, पाद भी अभी ही आना था क्या? चलो अब जल्दी से पैसे लेकर निकल जाता हूँ। दीपावली पर नई बुलेट लाऊंगा और फिर मजे करूंगा। वाकई में ऑफिस तो बहुत सुंदर है, यहाँ नौकरी लग गई तो मजा आ जाएगा। अरे वाह, इतने सारे पैसे। एक काम करती हूँ, कुछ पैसे उठा लेती हूँ। दीपावली पर रंगोली के सामान और मेकअप का सामान और मेरे नए कपड़े लाऊंगी। अब जल्दी से लेकर निकल जाती हूँ। मजा आ गया आज तो। इस ऑफिस में नौकरी लग गई तो सबसे पहले वाली सैलरी में ही मम्मी पापा के लिए नया मोबाइल लाऊंगी। ओह माय गॉड, इन मैडम जी के क्या हो गया? हेलो मैडम जी, उठिए मैडम जी, उठ जाओ ना मैडम जी। जी मैं